हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का सबसे के जान चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे। और आज मैं बहुत दिनों बाद इंडोर वीडियो लेके आया हूँ आपके लिए। वैसे मैं मार्केट की बना रहा था और कुछ टाइम से आप देख रहे हो कि मार्केट की वीडियो भी मेरे चैनल पे नहीं आ रही, तो उसका कुछ रीज़न है। अभी थोड़ा बिजी चल रहा है शेड्यूल। 8 तारीख के बाद, जो सितंबर की 8 तारीख है, आपको रेगुलर मार्केट वीडियो मिलना स्टार्ट हो जाएगी दोबारा से। लेकिन इंडोर भी मैं आपके लिए कुछ ना कुछ काम कर रहा हूँ। मैं आपको एक बहुत ही अच्छी वेबसाइट के बारे में बताने वाला हूं, जो कि डायमंड कैनल के नाम से वेबसाइट है। वहां पे आपको जो प्रोडक्ट है वो कम प्राइस में मिलते हैं। वो किस तरीके से मिलते हैं वो मैं आपको बता देता हूं कि देखो, जैसे बड़ी बड़ी वेबसाइट्स हैं ई कॉमर्स की, जो मैं उनके नाम नहीं लेना चाहता, वो बोलेंगे यार आप मेरी बुराई कर रहे हो। तो आपको पता ही है कौन कौन सी बड़ी बड़ी वेबसाइट है। वहाँ पे क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल सेलर है, वेबसाइट है और एक बायर है। तो सेलर क्या करेगा, उसकी वेबसाइट पे अपना प्रोडक्ट लिस्ट करेगा, वो बायर को जाएगा। तो वहाँ पे क्या होता है, जो भी बायर से पैसा आता है वो दोनों जगह डिवाइड हो जाता है। इसमें कमीशन चली जाती है वेबसाइट जिसकी थी ई कॉमर्स, जहाँ से हम परचेज कर रहे हैं, और बाकी सेलर के पास चले जाता है। अब उस पर कमीशन 20% तो मिनिमम होता ही होता है। तो इसका मतलब है कि 20% एक्स्ट्रा हम पे कर रहे हैं, जो कि एक वेबसाइट को जा रही है, बाकी सेलर को जा रहा है। तो इसी को देखते हुए ये जो वेबसाइट है, इसमें क्या है, जिसकी वेबसाइट है वो खुद से ही प्रोडक्ट बेच रहा है। तो यहाँ पे क्या है, उसने कमीशन तो हटा ही दी। 20% मतलब प्रोडक्ट आपको सस्ता यहाँ पे मिलने वाला है। फॉर एग्जांपल जो 1500 रुपये का कीबोर्ड है, आज मैं आपको कीबोर्ड दिखाने वाला हूँ, गेमिंग कीबोर्ड, वो आप चेक कर सकते हो, वो आपको 1500 रुपये का मिलेगा। उसका MRP 2600 रुपये है, लेकिन इस वेबसाइट पे आपको मिलेगा सिर्फ 1200 रुपये का। तो मैं आपको प्रोडक्ट दिखाता हूँ, उसके बाद आगे बात करता हूँ। जैसे गेमिंग वाले कीबोर्ड हैं जो बहुत ही अच्छे स्टाइल लुक में होते हैं, तो इस वाले की बात करता हूँ। इसका प्राइस आप ई कॉमर्स पे जाके चेक कर सकते हैं। बड़ी बड़ी वेबसाइट जो होती है, फॉर एग्जांपल मैं सभी के नाम ले देता हूँ, अमेजोन, ईबे या फिर फ्लिपकार्ट वगैरह, जो भी बड़ी बड़ी, स्नैपडील हो गया, पेटीएम हो गया। तो इसका प्राइस आपको मिलेगा 1500 रुपये। लेकिन आपको ये इस वेबसाइट पे मिल रहा है, डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना, डायमंड कैनल के नाम से, सिर्फ और सिर्फ 1200 रुपये में। ठीक है, तो उसी प्रकार ये दूसरा है, इसका प्राइस आप चेक कर सकते हो डिस्क्रिप्शन में। मुझे भी पता नहीं इसका प्राइस क्या है। तो ये जो प्रोडक्ट्स हैं मैं आपको खोल के भी दिखाऊंगा, रिव्यू करके दिखाऊंगा पूरा अच्छे से। और एक मेरे पास वायरलेस कीबोर्ड भी है, वो भी मैंने वहीं से मंगाया है। मैं आपको बता दूं, मंगाया नहीं, मुझे ये एक तरीके से स्पॉन्सरशिप मिली है। तो ये स्पॉन्सरशिप वीडियो है, इसका मतलब ये नहीं कि मैं आपको गलत प्रोडक्ट दिखा रहा हूँ, मैं आपको जेन्युइन प्रोडक्ट दिखा रहा हूँ। आप मैच कर सकते हो बाकी वेबसाइट से जाके। अगर आपको अच्छे लगते हैं तो ही आप परचेज करें। बस मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे आपको सस्ते मिलने वाले हैं, क्योंकि कोई भी नया काम अगर शुरू करता है तो वो शुरू के अंदर आपको अच्छे ही ऑफर देता है। तो मैं आपको पहला ये वाला दिखाता हूँ कीबोर्ड। ये मुझे बहुत ही प्यारा कीबोर्ड लगा है, तो यहाँ पे मैं अनबॉक्सिंग कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो इस तरीके से ये बॉक्स के अंदर मिलता है आपको। ये पूरा पैक है बॉक्स के अंदर। फिर आप यहाँ से निकालोगे इसको, तो मैं यहाँ से डब्बे हटा देता हूँ। तो इस तरीके से आपको इसका डिज़ाइन देखने को मिलता है। तो मैं आपको पास से एक ओवरव्यू यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो बहुत ही अच्छा डिज़ाइन है, इसका फिनिशिंग है, और ये गेमिंग के पर्पज़ से होता है। अब गेमिंग के पर्पज़ से कैसे होता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ चालू करके। यार एक बात और मेरे को पूछनी थी जब तक मैं इसको खोलता हूँ वायर को, कि मैं वीडियो इसी तरीके से बनाऊँ या फिर थोड़ा इसमें कॉमेडी बना भी लेके आऊँ, जैसे हमारे हितेश भाई बनाते हैं। अब मैं ये नहीं बोल रहा कि मैं उनकी बराबरी कर लूँगा, लेकिन मैं कुछ आपको अच्छा एंटरटेनमेंट दे सकता हूँ। क्योंकि एक चीज़ है कि अच्छी चीज़ों को फॉलो करने में कोई बुराई नहीं है, और बुरी चीज़ों को तो फॉलो करना ही नहीं चाहिए। तो मैं आपको ये दिखाता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप भी थोड़ा एंटरटेन होते रहो और आपको नॉलेज भी मिलती रहे। तो अगर आप चाहते हो उस तरीके की वीडियो मैं आपको दूँ तो वो भी मैं दे सकता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, मैंने इसको अपने लैपटॉप में अटैच कर लिया है। तो आप इसकी लाइटनिंग वगैरह देख सकते हैं। मैं पास से थोड़ा दिखा देता हूँ। तो बहुत ही अच्छा इसका प्यारा लुक यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। तो एक गेम के पर्पज़ से है, बहुत ही अच्छा लगता है गेम। आप अपने इसको कंप्यूटर के साथ, लैपटॉप के साथ कहीं भी लगाओगे तो बहुत ही अच्छी ये लुक देगा। तो ये मात्र 1200 रुपये में मिल रहा है। और मैं आने वाले टाइम में आपके लिए गिव अवे भी लाने वाला हूँ। अब जितने भी मेरे पे प्रोडक्ट आएंगे, अब मैं उन प्रोडक्ट का करूँगा क्या, तो मैं आपको वो गिव अवे के तौर पे दूंगा। तो मुझे फॉलो करते रहना, और साथ ही साथ वेबसाइट पे ज़रूर से विजिट करना। और जिसने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि अलग अलग वीडियो में अलग अलग गिव अवे में दिखाऊं। मैं एक ही वीडियो लेके आऊँगा गिव अवे की, उसके अंदर जितने भी गिव अवे होंगे वो मैं आपको बता दूंगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ सेकंड वाला जो मेरे पास कीबोर्ड है उसके बारे में।
तो ये है हमारा सेकंड कीबोर्ड। इसका प्राइस आई थिंक कम ही होगा, 500 के अराउंड होगा, इसका मुझे एग्जैक्ट पता नहीं है। तो जो मुझे पता था उसका 1500 रुपये बाहर आपको मिल रहा है, लेकिन वो हमारे जो वेबसाइट है जो मुझे डायमंड कैनल के नाम से बताई गई है, वहाँ पे आपको सिर्फ मात्र 1200 में मिलता है। ये भी गेमिंग के पर्पज़ से है, आप देख सकते हो। तो इसमें पन्नी हटा लेता हूँ क्योंकि आवाज़ बहुत कर रही है। तो ये देखिए गेमिंग के पर्पज़ से है। इसके जो बटन्स होते हैं वो आप देखिए उठे हुए होते हैं और बहुत ही मज़ा आता है जब इसमें आप गेम वगैरह खेलते हो, टाइप वगैरह करते हो, बहुत ही अच्छा। आपको वाइट लेयर एक दिख रही होगी, तो ये क्या है, वाटर प्रूफ है और इसका प्राइस भी आई थिंक 500 के अराउंड ही रहने वाला है। और 500 के अराउंड इसका प्राइस होगा और वाटर प्रूफ आपको मिल जाता है। और गेमिंग पर्पज़ से आप देख सकते हो इसके बटन जो है कितने ऊपर की तरफ है। तो ये गेमिंग के पर्पज़ से होता है, इसमें लाइट भी जलने वाली है। तो सभी की मैं चला के नहीं दिखा सकता, एक मैंने आपको दिखाई दिया था, बहुत ही प्यारा था वो लाइट जलाने के बाद उसकी जो लुक आ रही थी। आपके अगर आप एक यूट्यूबर हो ना तो आपको वो वाले तो कीबोर्ड आपके पास होने चाहिए, आपके बैकग्राउंड में लाइट जलती हुई, और बहुत ही अच्छा लगता है। मतलब अब मेरे पास क्या है, मेरे पास अभी थोड़ा टेबल वगैरह की बंदोबस्त नहीं हो पाया, बाद में इन फ्यूचर करेंगे। तो दो मैंने आपको कीबोर्ड दिखा दिया, अब एक लास्ट कीबोर्ड दिखाता हूँ जो मुझे सबसे प्यारा लगा है। अगर आप एक ऑफिस में हो, आपका ऑफिस है, तो वो कीबोर्ड आपको लेना चाहिए, वो है वायरलेस कीबोर्ड और इसकी जो स्टाइल है बहुत ही प्यारी। ये है तीसरा कीबोर्ड जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आया है। अब सबसे ज़्यादा पसंद क्यों आया, एक तो ये वायरलेस है और दूसरा ये पूरा वाइट कलर का है और इसकी स्मूथनेस बहुत ही अच्छी है। अच्छे वो भी है, वो गेमिंग के पर्पज़ से, सबकी अलग अलग डिजाइनिंग है। और इसकी भी मात्र प्राइस अगर आप बाहर लोगे तो 2600 रुपये की MRP है, अदर वेबसाइट पे लोगे तो 1500 रुपये 1600 रुपये अलग अलग डिमांड है। लेकिन आप इस वेबसाइट से लेते हो डायमंड कैनल से तो आपको सिर्फ और सिर्फ 1200 रुपये में ही मिलेगा। मैं इसका अनबॉक्सिंग कर देता हूँ, मुझे सबसे अच्छा यही वाला लगा है, बाकी चॉइस अपनी अपनी होती है। देखो ऐसी बात नहीं है कि वो मुझे अच्छे नहीं लगे तो बेकार है, तो क्योंकि ये वायरलेस है, ऑफिस के पर्पज़ से, उस हिसाब से मैं बता रहा हूँ। ये देखिए इसकी लुक देखिए आप। तो इसके अंदर मैं आपको दिखा दूँ, इस तरीके से कुछ ही मिलता है, एक ये मिलता है और साथ में माउस भी मिलता है। देखो उसके अंदर आपको माउस नहीं मिल रहे थे, इसमें आपको माउस भी मिल जाता है। मैं पूरा अनबॉक्स करके दिखाता हूँ आपको अच्छे से, और एक यूज़र गाइड भी इसमें मिल जाती है आपको। तो ये है इसका माउस, कितना प्यारा माउस है, आप देख पा रहे होंगे, बहुत ही प्यारा माउस है ये। थोड़ा मैं फोकस में लेके देखता हूँ इसको। तो आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा और बहुत ही अच्छी लुक आ रही है। एक तरीके से मैं दूसरी कंपनियों का नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन बहुत ही अच्छी इसमें लुक आपको मिल जाती है। कीबोर्ड आप पास से देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा है और एकदम मक्खन जैसे बर्फी होती है उस तरीके से स्मूथ है, बहुत ही मुलायम है। इसके ऊपर एक लेयर है, ये लेयर इसलिए दी गई है, आप चाहो तो इसको लगा के भी यूज़ कर सकते हो, जिससे कभी बाई चांस पानी वानी गिर जाता है तो आपका ख़राब नहीं होगा। वाटर प्रूफ पहले वाला था, इसका मतलब ये नहीं कि आप उसको पानी में डुबो के काम करोगे, ऊपर से पानी गिर जाए, वही वाटर प्रूफ होता है। अब ये अगर आप हटा देते हो तो इसकी देखो फिनिशिंग देखो आप। तो यहाँ से आप फिनिशिंग देख सकते हो, एक एक आप चीज़ देख सकते हो, बहुत ही लाइट वेट और बहुत ही स्मूथ है। तो मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको ये चाहिए तो मुझे सबसे बेस्ट डील है ना यही वाली लगी है, क्योंकि आपको इसके अंदर एक माउस भी मिल जाता है और कीबोर्ड भी, सबसे बड़ी बात वायरलेस है। अगर आप ये दोनों सेट अपने लैपटॉप या PC के साथ रखते हो ऑफिस के अंदर तो लुक मतलब नेक्स्ट लेवल पे चले जाता है। कोई भी नहीं कह सकता कि ये 1200 रुपये की आइटम होगी। तो ये बहुत ही अच्छी मुझे आइटम लगी। तो ये तो हो गई कीबोर्ड। आने वाले टाइम में मैं आपको और भी गैजेट्स ला के दिखाने वाला हूँ। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, बेल आइकन को दबाना होगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके, वीडियो को लाइक करना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो अगर आप कर सकते हो, जिससे और लोगों को भी पता चल सके। और दूसरी बात, आपको इस वेबसाइट पे जरूर विजिट करना है, जो कि डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, डायमंड कैनल के नाम से है। वहाँ पे आपको सिर्फ गैजेट्स ही नहीं, आपको मैन वुमेन की ड्रेस मतलब कपड़े जो भी आपको चाहिए हर चीज़ वहाँ पे अवेलेबल हो जाएगी। और कुछ आइटम अभी भी अवेलेबल है और आने वाले टाइम में सारी आइटम वहाँ पे अवेलेबल होगी। तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हो सकता है आप ये वीडियो अगर 4 महीने 5 महीने बाद देख रहे हो तो वहाँ पे सारी आइटम अवेलेबल हो, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। एक बात ज़्यादा बोल देता हूँ कि आने वाले टाइम में आपको बहुत ही बड़ा गिव अवे मिलने वाला है, तो मेरे साथ बने रहे। एक ही वीडियो आएगी गिव अवे, उसमें जो भी आइटम गिव अवे की होगी वो मैं बता दूंगा, रूल उसी वीडियो में बताऊंगा। वीडियो में पहले लिखना ही। बाय बाय।